सब सेलेक्ट होने जाते हैं मैम, कोई रिजेक्ट होने नहीं जाता है। मैं ये नहीं बोल रहा कि किसी को होना नहीं, मतलब ये चीज है, बट इट शुड नॉट बी एविडेंट इन योर एक्शंस एंड ओके यू आर दी वन, बिकॉज इट इज नॉट अ कॉम्पिटिशन। इट इज सो इनफॉर्मल इन हिंदी एंड ही सेइंग मी कि तू नलायक है, बट मैं उसको कन्विंस कर रहा हूँ कि नहीं सर आई हैव डन दिस और मैंने ये करना है, मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ और मैंने क्यों किया है। स्टिल ही केप्ट ऑन ग्रिलिंग मी, नहीं तू जॉब करता तो बेटर रहता, नहीं तू ये गलत जगह आ गया। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू डिफेंस टॉर्जा एंड आई होप यू आर डूइंग गुड। माय नेम इज शीतल यादव एंड आज का वीडियो सीरियस की प्रिपरेशन करने वाले सारे एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी स्पेशल है, बिकॉज वी हैव मृणाल रावत हु इज AIR 3 इन सीरियस OTA एंट्री एंड ही हैज डिस्कस्ड एवरीथिंग इन वेरी मच डिटेल सो दैट आपकी प्रिपरेशन में आपको हर चीज़ के बारे में नॉलेज हो सके, वेदर इट्स रिटन, वेदर इट्स SSB एंड किस तरीके उनको चैलेंजेस आए इस पूरी जर्नी में, हमने इन सब चीज़ों के बारे में बात करी है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स कॉल मृणाल टू आवर प्लेटफॉर्म डिफेंस टॉर्जा। So Mrinal, now we are going to talk about more about SSB because SSB ke regarding bahut sare log janna chahte hain aapki journey ko. And this journey took you 6 attempts, which you know with every attempt we learn a lot, we grow a lot, and we get to know a lot of more factors regarding SSB. Jitne bhi hum myths sunte hain ki kya in factors ke respect mein hame recommendation mil sakta hai, you know with every attempt we grow ourselves. Precisely, I want to know if you see yourself in your first attempt and now, what is the difference you find in yourself? In terms of personality, in terms of everything. Ma'am, I would say सबसे बड़ा जो difference है वो यही है mentality का. First attempt में I think I was a bit childish. That is definitely not the mentality that is required. And if I look into like my various stages and my attempts and now, I think I'm more mature and I think like I have a positive mindset. I have a strategic mindset, I would say, and that is I think what is required. There are some things that I would like to say that I've improved. Like I've developed a lot of patience with regard to the process, with regard to the things that are ongoing in life, and with regards to the failures and the learnings. And then I would say first attempt se abhi tak ek cheez hai ki jo practical or logical approach hai, not only in the SSB but in life, how to deal with things logically, rationally, without any biases and applying your mind to it and then you know solving problems, that is the only thing I think ye sabse bada improvement hai jo maine dekha. And ma'am ek cheez ki hum kabhi kabhi rigid hoke ek hi point of view direction se sochte hain, so we should have a bird's point of view, bird's eye point of view, and we should think in multiple directions. Like if we are encountered any problem or not even a problem, if someone is asking for a help and anything like that, always think multidimensionally in life, in SSB, in everywhere, because that is what is required in there, to think different and to act different. And or first attempt se abhi tak sabse zyada yahi change hua hai ki bearance ability, jo ek bear karne ki cheeze hain even if you are failing, wo badh gayi hai, aur ek fir bhi ab still going on with a positive mindset, ye quality thodi zyada develop hui hai. एक चीज जनरली लोग बोलते हैं यू नो बी कॉन्फिडेंट व्हेन यू गो टू एसएसबी, एस्पिरेंट इज आस्क हाउ टू बी सो कॉन्फिडेंट रहना कैसे, यू नो दे वांट टू नो दिस थिंग बिकॉज़ अल्टीमेटली यू गेट अ लॉट ऑफ प्रेशर, यू योर हेड इज फुल ऑफ थॉट्स, सो एट दैट टाइम बीइंग कॉन्फिडेंट, बीइंग कॉन्सेंट्रेटेड इन अ लॉट ऑफ फैक्टर्स आर अफेक्टिंग योर परफॉर्मेंस, सो हाउ डू यू स्टे कॉन्फिडेंट इन योर परफॉर्मेंस? आई थिंक कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज है जो बाय बर्थ किसी में नहीं होती है, इट इज एन एबिलिटी, एक क्वालिटी है जो आप विद टाइम डेवलप करते हैं. और कॉन्फिडेंस काफ़ी जगह मैम एक्सपोजर पे डिपेंड करता है कि व्हाट काइंड ऑफ एक्सपोजर यू हैड. किसी को एक्सपोजर नहीं मिला है मान लो कुछ एक्सप्रेस करने का या कुछ चीज़ बोलने का, तो हो सकता है वो अपने आप को एक्सप्रेस करने में उतना कॉन्फिडेंट नहीं हो, बट वो अपनी नॉलेज में कॉन्फिडेंट हो, या फिर किसी और चीज़ में, या वाइसा वर्सा भी हो सकता है. कॉन्फिडेंस कम्स फ्रॉम, आई थिंक कॉन्फिडेंस का जो सी है वो इन इटसेल्फ ही 3 C से आता है, जो कि पहली चीज़ तो है कि आप जो काम कर रहे हो उसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, जो भी आप बीट SSB के रिगार्डिंग है या फिर अपनी लाइफ में भी कोई चीज़ आप प्रैक्टिस कर रहे हो, तो आपको कंसिस्टेंटली करोगे तो आपको उस चीज़ में कॉन्फिडेंस होगा ही होगा. हम दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको क्लैरिटी होनी चाहिए थॉट्स की अपने, कि व्हाट आई वांट टू से एंड हाउ आई वांट टू से, मुझे एग्जैक्टली बोलना क्या और कैसे बोलना है. बस आपको ये क्लैरिटी है तो ज़रूरी नहीं आप इंग्लिश में बोल रहे हैं, आप हिंदी में भी अगर अपने आप को एक्सप्रेस करोगे तो वो भी एक क्लैरिटी के साथ करोगे, सामने वाला आपको आराम से समझेगा और कॉम्प्रिहेंड इजीली, मतलब इजीली करेगा.
मैम तीसरी चीज जो मैं बोलूंगा, बीइंग कंसाइज, डोंट से सरप्लस एंड डोंट एक्ट सरप्लस कभी भी, कहा भी, इट इट शुड बी इन योर पर्सनैलिटी कि हमेशा जितना पूछा गया आपसे उतना ही बताओ. डोंट बी, इट शुड बी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी जो भी आप कह रहे हो, इवन वेन यू आर एक्सप्रेसिंग, इवन इफ यू आर डिलीवरिंग अ लेक्चरेट, और इवन इफ यू आर सेइंग योर पॉइंट्स इन जीडी, इवन इफ यू आर राइटिंग अ स्टोरी, यू शुड बी कंसाइज एंड एप्ट. इन द स्मॉलेस्ट पॉसिबल वर्ड्स यू आर एबल टू एक्सप्लेन योर सेल्फ टू द फुल एक्सटेंट. तो इन चीजें, जब इन चीजों को आप रेगुलर लाइफ में प्रैक्टिस करेंगे, तो कॉन्फिडेंस अपने आप आएगा. और कॉन्फिडेंस यूजुअली मैंने देखा है मैम विथ लर्निंग्स आता है. आप एक चीज गलती करते हो, फिर आपने लगा नहीं, हाँ आपके, तो कभी कभी ऐसा होता है आप सारे पॉसिबल एस्पेक्ट देख चुके हो तो ज्यादा आप फेल हो सकते हो. अगर आप वो भी कवर करके चलते हो तो भी आप कॉन्फिडेंट रहते हो कि हाँ चलो, अब चाहे हो सकता है आप वापस फेल हो जाओ, बट कुछ एरियाज में यू विल बी लाइक कॉन्फिडेंट. एंड कॉन्फिडेंस के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है आपको कंसर्न जो एक होता है ना, कि व्हाट विल पीपल थिंक, व्हाट, हाउ विल आई डिलीवर, एंड ये वगैरह होता है. आपने सही बोला कि बोलते समय कॉन्फिडेंस रहो, कॉन्फिडेंट रहो, पर कोई कैसे बताता नहीं. तो वही है कि तो मैम हिंदी में एकदम की ऐसे परवाह करना आप छोड़ दो बाकी लोगों की, वो क्या सोचते हैं, वो क्या बोलते हैं, वो आपको कैसे जज करते हैं, उनके आपके लिए क्या बायसेस हैं. जस्ट एक्सप्रेस योर सेल्फ एंड बी अ नेचुरल पर्सनैलिटी, यू विल बी कॉन्फिडेंट विद टाइम इफ यू प्रैक्टिस दीज थिंग्स. ना, एक और चीज मुझे जाननी है. इट वाज अ 6 अटेम्प्ट जर्नी, एंड व्हाट डिड यू डिड दिस टाइम इन योर एसएसबी रादर देन योर प्रीवियस अटेम्प्ट्स दैट गिव यू रिकमेंड? मैम दिस टाइम मैं नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा एकदम से इम्प्रूवमेंट लेके मैं छठे अटेम्प्ट में गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था. इट वॉज मोर और लेस ऑन द सेम लाइन्स जो थे. बस मुझे लग रहा था इस बार में काफ़ी सॉर्ट आउट सॉर्टेड था अपने दिमाग से कि ठीक है. इट वॉज नॉट लाइक कि मुझे रिकमेंड होना है, मैं ही सोच कर भी नहीं गया था. आई वुड से कि एक ऐसा माइंड सेट नहीं था कि हाँ ओके हार्ड एंड फास्ट नहीं, यही है जो है वगैरह, ये सब एक वो काइंड ऑफ डेस्परेशन या नीड नहीं थी. और आई थिंक जब थोड़ी क्लैरिटी थी थॉट्स के साथ, अपन क्या कर रहे हैं, आगे क्या करना है, अपन को किस वे ऑफ लाइफ में जाना है, नॉट इवन इफ आर्मी ही, अलग और कुछ भी है, तो व्हाट विल यू डू, व्हाट आर यू ट्राइंग टू डू. सो ये सब चीजें जब आप अच्छे से मैम अगर डिसाइफर कर लेते हो, तो आई थिंक आपको एक एडेड कॉन्फिडेंस अपने आप ही आता है अंदर से कि ओके आई कैन मैनेज, इवन इफ आई फेल आई मैनेज थिंग्स, एंड दैट इज ऑल काइंड ऑफ एटीट्यूड मैम वही चाहिए वहां पर. क्योंकि सब सेलेक्ट होने जाते हैं मैम, कोई रिजेक्ट होने नहीं जाता है. मैं ये नहीं बोल रहा कि किसी को होना नहीं है, मतलब ये चीज है, बट इट शुड नॉट बी एविडेंट इन योर एक्शन एंड ओके यू आर बी वन, बिकॉज इट इज नॉट अ कॉम्पिटिशन बट इट इज जस्ट अ टेस्ट ऑफ पर्सनैलिटी. इवन मैं ये कहूंगा आप किसी से कम्पीट नहीं कर रहे, आप अपने आप से कम्पीट कर रहे हो. यू हैव टू बी योर बेस्ट वर्जन एट द टाइम ऑफ SSB. और आई थिंक मैं इस बार मेरा बेस्ट वर्जन था, और कहीं ना कहीं मैंने चीजें काफी अच्छे से हैंडल की जो मेरे साथ एकदम इम्प्रॉम्प्टू हुई SSB में, एकदम रैंडम. तो आई वॉज एबल टू एब्जॉर्ब द प्रेशर एंड हैंडल देम. तो आई थिंक दैट्स आई गॉट रिकमेंडेड. You mentioned one thing to absorb the various factors that was affecting. So I want to know, जब हम हर बार SSB के लिए जाते हैं, तो we get disheartened and we try to introspect ourselves, but at that time introspection becomes very difficult because we are in a state of self-doubt. So what exactly used to come, when used to come after every SSB, what, how you do you used to introspect yourself? मैम ये सबसे डिफिकल्ट टाइम होता है मेरे लिए भी, हर एस्पिरेंट की लाइफ में भी, और जिनसे मैं बात करता हूँ जो भी मेरा ग्रुप है उनसे भी. लाइक कभी कभी जब हम साथ कॉन्फ्रेंस आउट या वॉश आउट होते थे, तो हम सभी ये सोचते थे कि हुआ क्या एग्जैक्टली एंड क्या चीजें चल रही थी. और कभी कभी तो मैम ये भी होता है कि लाइक 3 4 5 दिन बाद तक इट हॉन्ट्स यू बैक, एंड आपका इंटरव्यू के क्वेश्चंस रिवॉल्व होकर वापस आ रहे हैं. या अच्छा फिर आप सोचते हो मैंने इसका ये रिप्लाई किया था, अच्छा नहीं ये नहीं करना चाहिए था. हम जज करने लग जाते हैं अपने आप को. मैम आई थिंक रिप्लाई ओरिएंटेड जो हम एक अप्रोच है, जैसे मैं और मेरे कुछ फ्रेंड्स भी हैं, तो आई थिंक इट इज नॉट बेसिकली ऑन रिप्लाई कि आप क्या रिप्लाई कर रहे हो, इट इज आपने उस चीज को कैसे परसीव किया और आपका रिस्पॉन्स क्या है. इट जस्ट बोलने से नहीं कि मैं उस एक जब मानो SRT आती है, आई सेव अ किड जो डूब रहा है, बट उस रिप्लाई से कुछ नहीं हो रहा. आपके जो एक पूरा क्रक्स निकलेगा आपकी साइकोलॉजिकल और टेस्टिंग का, उसमें पता चलेगा कि हाउ ब्रेव इनफ यू आर
फिर आप कितने ब्रेव हो कि आप बचा सकते हो, आप ये क्वालिटी है कि नहीं आप में? तो मैम इंट्रोस्पेक्शन में भी यही चीजें पता लगती थी यार, उस स्टोरी में मैंने शायद थोड़ा ऑफ ट्रैक चला गया, या फिर कुछ पूछ और रही थी इमेज, आई वॉज नॉट कनेक्टिंग राइटली। एंड इवन इंटरव्यू में काफी बार ऐसा हुआ है कि जब मेरे को लगा कि आई एम नॉट आंसरिंग द क्वेश्चन इंटरव्यूअर इज आस्किंग एंड आई एम यू नो रिवॉल्विंग अराउंड सम अदर थिंग, तो ऐसा कुछ हुआ है। और समटाइम्स हमको लग जाता है कि व्हाट इंटरव्यू इज इंटरव्यूअर हमसे पूछना क्या चाह रहा है, तो हमको वही उसी ट्रैक के अराउंड चीजें लेके जानी चाहिए। एंड इन जीटीओ एज वेल मैम, कभी कभी लगता है कि थोड़ा हम अच्छे पॉइंट्स दे सकते थे जीडी में, और हम थोड़ा और कंट्रीब्यूट कर सकते थे ग्रुप टास्क वगैरह में। बट मैम ये सब चीजें मुझे लगता है बहुत थोड़ी शैलो है जो हर एस्पिरेंट सोचता है, बट जो बेसिक जो डिफरेंस आता है वो पर्सनैलिटी में जो आपकी चीजें हैं उन उन क्वालिटीज से आता है। जस्ट आपके एक ज्यादा एडेड फट्टा लगा देने से आप रिकमेंड नहीं हो जाओगे, तो इट इज मोस्टली कि आप आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी कैसे आई है तीनों टेस्टिंग, तो इट इज एन एवरेज। मैम यही इंट्रोस्पेक्शन की चीजें हैं जो हर एक कैंडिडेट को ध्यान रखनी चाहिए, और वो नेचुरली अगर अच्छा होगा तो वहां वो अपना बेस्ट वर्जन अपने आप होगा, आई थिंक दैट। तो उसको ज्यादा फोर्स करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अपनी पर्सनैलिटी को, तो बस मैम ऐसे ही आप इंट्रोस्पेक्ट करो और बस जाओ, बस जाते रहो, आप कॉन्फिडेंस के साथ आप हो जाओगे। एक और चीज मृणाल की स्क्रीनिंग प्रोसेस के बारे में बात करते हैं, बिकॉज अल्टीमेटली बहुत कम बच्चे हो पाते हैं जो स्क्रीनिंग होके 5 दिन का प्रोसेस प्रॉपरली दे गो थ्रू इट, एंड देयर इज अ होल चंक ऑफ पीपल हु हैव टू लीव बिकॉज स्क्रीनिंग प्रोसेस ही काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. सो व्हाट आर द की फैक्टर्स अकॉर्डिंग टू यू दैट अफेक्ट स्क्रीनिंग प्रोसेस एंड हाउ समबडी कैन करेक्ट इट, एंड इफ दे गो विद दैट माइंडसेट इन द एसएससी दे गेट स्क्रीन्ड. फर्स्टली आई एग्री कि बहुत एडेड प्रेशर होता है, रिपोर्टिंग होती है, काफी नर्वस रहते हैं सब डॉक्यूमेंटेशन के बाद, तो OIR होगा, PPDT होगा, सबको रहता है बस एक बार इन हो जाए, बस उसके बाद देखेंगे कि आगे क्या करना है, साइक कैसे लिखना है वगैरह। मेरा भी सेम ही केस होता है, ऐसे नहीं कि मैं बहुत कॉन्फिडेंट रहता हूँ, बट हाँ कुछ कुछ चीजें जो मैंने नोटिस की दैट कैन हेल्प यू कि आप चांसेस बढ़ा देंगे आपके स्क्रीन इन होने के। मैम पहली तो वो सभी कहते हैं कि OIR अच्छे से दो, वो मैं भी कहूँगा, नथिंग न्यू। और जब PPDT की बात, मैं मेरे को लगता है मैम OIR सबका अच्छा होता है, कोई बहुत कम बच्चे हैं जिनका OIR अच्छा नहीं होता होगा, और नहीं भी होता तो पीपल मैनेज टू डू अ गुड OIR। फिर आते हैं PPDT पे, मैम PPDT में मुझे मैंने जहाँ तक नोटिस किया है मेरे जो आसपास बड़े बेटे वगैरह, मैम सबसे पहले तो हमें ब्रीफिंग सुननी चाहिए, या फिर जो कोई पहली बार जा रहा है उसको भी ब्रीफिंग सुननी चाहिए कि एग्जैक्टली व्हाट इज डिमांडेड, कि आपको मार्क कैसे करने, कैरेक्टर्स एम लिखना है, एफ लिखना है ना, पर्सन के लिए पी लिखना है, प्लस माइनस मूड लिखना है, बिकॉज वो जो बॉक्स है वो बॉक्स में मैम आपको अच्छे से बताना पड़ेगा कि आपने दो जने देखे हैं, तीन देखे हैं, चार देखे हैं, उसमें आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, बिकॉज वहीं से आपके ऑब्जर्वेशन, मतलब उनकी आपके टूवर्ड्स ऑब्जर्वेशन चालू हो जाती है कि इसने बंदे कितने देखे, और मेल है फीमेल है, बहुत एविडेंटली मेल है तो उसने फीमेल क्यों लिख दिया वगैरह, ऐसा कुछ। मैं ऐसे नहीं कह रहा कि मैं सेंसर हूँ, बट मैं मेरे एक्सपीरियंस से ऐड कर रहा हूँ चीजें, दैट विल हेल्प, डेफिनेटली हेल्प। तो आप उस बॉक्स को अच्छे से फिल करो, उसमें जो भी डिटेलिंग है वो करो, प्लस जो ब्रीफिंग में जैसा मैंने बताया है लाइन्स में कि व्हाट हैज लेड टू द सिचुएशन, व्हाट इज गोइंग ऑन इन द सिचुएशन एंड व्हाट द पॉसिबल आउटकम वुड बी, तो मैम ये दिमाग में सेट रखो इन तीन लाइन, इसी में स्टोरी लिखनी है कि वो जो सीन है, वो जो आपको पिक्चर दिखाई गई है उसको आपको ऐसे अप्रोच करना, और जब पिक्चर आपको दिखाएं तो डेफिनेटली आपको पिक्चर ही देखनी है, आपको लिखना नहीं है। जो आपको पिक्चर दिखाएं, यू ऑब्जर्व लाइक दो बंदे हैं वो बात कर रहे हैं, पीछे कुछ ऐसा सीन वगैरह है, ब्लैक बोर्ड है तो शायद कुछ हो, थोड़ा पिक्चर को देखो और अपने आपसे क्वेश्चन करने लगो, ये क्यों होगा यार, ये ऐसे खड़े वगैरह क्या कर रहे होंगे, या फिर ये पीछे क्यों खड़ा है, ऐसे क्वेश्चन से मैम इमेजिनेशन चलती है, मेरे साथ तो ये होता है, तो इमेजिनेशन चलती है कि अच्छा ये कर रहे होंगे, अच्छा ये तो ब्लैक बोर्ड है क्या पढ़ रहे होंगे, अच्छा ज्योग्राफी पढ़ रहे होंगे या कुछ और पढ़ रहे हैं, प्रेजेंटेशन वगैरह, तो यू कीप आस्किंग योर सेल्फ क्वेश्चन एंड एट द एंड ऑफ लाइक दैट मिनट यू वुड रियलाइज कि हाँ मेरे पास एक एक स्टोरी रेडी है, कुछ तो रेडी है एक लाइन। फिर आप सबसे पहले एक्शन लिखो, और मैम एक्शन में आपके यही आना चाहिए कि व्हाट योर मेन कैरेक्टर इज डूइंग, लाइक ही इज हेल्पिंग, ही इज सेविंग, और लाइक टीचिंग किड्स,
व्हाटएवर योर प्रेजेंट एक्शन इज, देन यू राइट स्टोरी इन थ्री पार्ट कि वो एक्शन कैसे हो रहा है, वो कुछ असाइनमेंट था वो करने लगा, फिर कि उसने क्या किया। तो मैक्सिमम स्टोरी में आपकी ये होनी चाहिए कि वो कर क्या रहा है, ना कि कैसे हुआ और क्या होगा। देखिए वो आगे जाके पता नहीं कोई सीईओ वीओ बन गया तो दे डोंट केयर, बट अभी जो चीजें वो कैसे समझा रहा है, लाइक पीपीटी बना रहा है या फिर चार्ट्स बना रहा है या फिर उसको प्रीवियस केसेस से उसको एग्जाम्पल लेके अपनी स्टडी बना रहा है, ऐसे कुछ करके आप प्रेजेंट एक्शन ज्यादा रखो कि अभी वो क्या कर रहा है करंटली और उससे बेटरमेंट क्या होगा। तो इस लाइन्स पे आप स्टोरी बनाओ, व्हाट हैज लेड टू एंड व्हाट इज गोइंग ऑन एंड व्हाट द पॉसिबल आउटकम विल बी। मैम ये तो हो गया स्टोरी लिखना, अब आई थिंक सब लिख देते हैं स्टोरी, सब कैसे ना कैसे एक अच्छी स्टोरी लिख देते हैं, और अगर आपका कुछ रह भी गया स्टोरी में तो नो प्रॉब्लम, यू कैन ऐड इन योर नरेशन। वैसे सर खुद भी बोलते हैं कि आप ऐड कर देना, नो प्रॉब्लम। फिर आपको ले जाया जाता है रूम में, आप बैठते हैं और वहां से थोड़ी एंगजाइटी चालू कि भाई अब स्टोरी एग्जैक्ट बोलनी है जो मैंने लिखी है, या फिर ऐसा होता है कि मेरे को स्टोरी अच्छे से बोलनी है। मैंने जहाँ तक नोटिस किया नरेशन आपका अच्छा होना ही चाहिए स्क्रीन इन होने के लिए, अ गुड नरेशन विल ऑलवेज गेट यू इन। और मैंने तो ये भी देखा है कि मैम कभी कभार जब मेरी स्टोरी मैच नहीं कर रही जो मैंने लिखी है एंड आई नैरेटेड इट वेल आई गॉट इन, इट डजेंट मैटर कि मैंने कितनी एग्जैक्टली वो स्टोरी लिखी है, मैंने 4-5-6 लाइन की स्टोरी लिखी है बट नरेशन में मैंने उसको थोड़ा बड़ा कर दिया, अपनी तरफ से एक्शंस ऐड कर दिए उसमें, एंड दे नो दैट। बट यू हैव टू नैरेट इट एट योर बेस्ट, यू हैव टू स्पेसिफाई जेंडर मूड, आई सीन दिस दिस मच पीपल ऑफ दिस मूड एज ग्रुप ये एक्शन ये, स्टार्ट योर स्टोरी एंड बी वेरी क्रिस्प। हाँ उनको ज्यादा भूमिका बताने की जरूरत नहीं, बट मैम नरेशन के टाइम एक चीज ये ध्यान रख सकते हो आपकी एक फ्लो आना चाहिए वो स्टोरी का। जैसे हम पढ़ते थे ना, एक प्यासा कौआ था उसे प्यास लगी, फिर वो मटके पे बैठा उसने पत्थर डाला फिर पानी ऊपर आया वो पानी पी और चला गया, तो ऐसी आपकी स्टोरी जानी चाहिए कि एक राम था उसको ये जरूरत थी तो उसने ऐसे किया, फिर उसने इससे हेल्प ली, फिर उसने ये कुछ बनाया और ऐसे करके उसका काम पूरा हो गया एंड अब पॉजिटिव कंक्लूजन आया। तो आपके नरेशन में वो फ्लो दिखना चाहिए, इट शुड नॉट बी लाइक मेरली स्टेटमेंट्स कि ही डिड दिस ही डिड दिस ही डिड दिस, दिस इज एन मोर और लेस एन एल्गोरिथम कि आप स्टेप्स बता रहे हो, दैट इज नॉट एन स्टोरी। तो स्टोरी में एक फ्लो रहता है तो दे फाइंड इट ईजी, उनको समझ में आता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज मैम यू हैव टू हाईलाइट वॉट योर मेन पॉइंट इज, लाइक यू कैन मॉड्यूलेट योर वॉइस अ स्लाइट व्हेन यू आर सेइंग दैट ही हेल्प अदर किड्स बाय डूइंग दिस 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 दिस, तो यू हैव टू गेट दिस थिंग इन द असेसर्स माइंड दैट दिस इज योर एक्शन और दिस इज योर ऑन गोइंग पार्ट। वो समटाइम्स वो नहीं सुनते तो उसमें उनका घाटा नहीं आपका ही है, तो यू हैव टू बी लिटल, इसमें थोड़ा सा आपको मैम आई वोंट से कनिंग और क्लेवर बट यू हैव टू बी अवेयर कि आपको कहाँ पे क्या चीजें करनी है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है मैम थ्रू आउट SSB भी। तो वहां पे आप अपने वर्ड्स हाईलाइट करो, एक अच्छा नरेशन दो बस, देन स्टार्ट GD एंड GD में पार्टिसिपेट अच्छे से करो, कोई होल्ड बैक नहीं करना कि यार मैंने एक बार बोला दो बार बोला तीन बार बोला, डजेंट मैटर आप जितनी बार भी बोलो जस्ट बी एडिटिव, डोंट बी डिस्ट्रक्टिव बी कंस्ट्रक्टिव बस ही ओके, ऑलवेज एक्ट एज अ ब्रिज बिटवीन टू जो दो बंदे को भी होता है मानते नहीं है या फिर एक पॉइंट नहीं आ रहा कॉमन पॉइंट, तो ऑलवेज बी अ ब्रिज बिटवीन दोस्त। कोई बात नहीं भाई तेरी एक बात मान लेते हैं इसकी एक बात मान लेते हैं, कोई बात आपकी नहीं भी बात मान, अगर मेरी स्टोरी नहीं भी चली तो भी कोई जरूरत नहीं, मोस्ट ऑफ द केसेस में मेरे साथ ये होता था मेरी स्टोरी नहीं चली तो भी चलो ठीक, कुछ अटेम्प्ट में हुआ है कि मेरी स्टोरी फाइनल उस पर गई है। तो मैम ऑलवेज लाइक इस उसमें रहना है कि हमको स्टोरी कंप्लीट करनी और हम में से किसी एक को नरेशन देनी, ये एक माइंडसेट और पॉजिटिव एटीट्यूड आपका थ्रू आउट GD रहना चाहिए, तो आप मेरे को लगता है इन हो जाओगे, ऐसा कोई मेजर इशू नहीं। और कभी सोचो मत कि मुझे कितनी बार बोलना है, मैं ज्यादा बोल गया कम बोल गया, अगर आप अच्छे से बोले और चीजें ऐड किया आपने तो आप फिर 10 बार बोलो यू विल गेट इट, आई हैव नोटिस दिस। तो बस मैम ये चीजें और फाइनली फिर जब वो रिजल्ट कॉल करेंगे तो हो जाएगा आपका स्क्रीन मेरे हिसाब से, तो मैं तो यही करता था मैंने ये इतनी कवर्ड ऑल द बेसिक डिटेलिंग जो जनरली हम स्क्रीन के टाइम पे कवर जो काफी इंपॉर्टेंट यस मैम होते हैं। मृणाल यस मैम स्पेस टू टेस्टिंग के अंदर साइकोलॉजिकल टेस्ट के बारे में बात करते हैं।
And now people say ki psychology is something you should not practice, you should go rogue. And there are a group of people who suggest ki psychology ke andar aapko you need to have a lot of practice. So what is your suggestion on that? मैम आई वुड से साइकोलॉजी में मैम ऐसा भी नहीं है बहुत हार्ड प्रैक्टिस की है, और ऐसा भी नहीं है कि बहुत रॉ होके जाना है. बिकॉज मैम कैंडिडेट्स कंफ्यूज करते हैं बीइंग रॉ और बीइंग अनप्रिपेयर्ड में, एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है. एक रॉ जाना मतलब हाँ मैं तो लिख ही दूंगा स्टोरी, ऐसे नहीं होता है. एंड एक अनप्रिपेयर्ड, वो अनप्रिपेयर्ड वाला एक एटीट्यूड है कि हाँ, और एक रॉ मतलब यू नो हाउ टू राइट थिंग्स, हाउ यू हैव टू राइट अ स्टोरी कि क्या होना चाहिए एग्जैक्टली. रॉ मतलब मेरा आइडिया मैं तभी इम्प्लीमेंट करूंगा. बट इस पर डिफरेंस ये है कि जो रॉ वाली चीज है, एवरी वन कैन नॉट होल्ड दैट कंपोजर. वो जो एक इमेज का जो इम्प्रेशन होता है वो सब एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, क्योंकि सबका माइंड सेट अलग है, सबका मेंटल लेवल अलग है. और इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सबका अलग ही होता है. किसी का अच्छा होता है, किसी का कोई नेगेटिव इमेज आई तो सम वन वुड गेट एंशियस, और सम वन वुड बी लाइक ओके यार कोई बात नहीं, ये तो देखा ही है, चल जाएगा, कोई स्टोरी लिख देगा. मैं आई वुड से ये अप्रोच कैंडिडेट पर डिपेंड करती है कि उसको हार्ड प्रैक्टिस करके जानी है या रॉ रॉ उसमें जाना है एकदम मैटर में. एंड साइकोलॉजी में मैम बेसिक चीजें अपन को ध्यान रखनी है कि हाउ टू राइट अ स्टोरी. एक स्टोरी का फ्लो जो मैंने ऑलरेडी अभी डिस्कस किया वैसा ही रहता है मोर और लेस, थोड़ी ऐसी लाइंस पर रहती है, पीपीडीटी की लाइंस पर. और मैम साइकोलॉजी में भी सबसे इम्पोर्टेंट ब्रीफिंग है, मतलब ब्रीफिंग को तो ऐसे सुनना है कि बस कान लगा के, क्योंकि उससे आपका चैनलाइज हो जाते हैं थॉट्स. मैंने नोटिस किया है कि वो बताएंगे कि दिस इज अ थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, यू विल बी शोन 12 पिक्चर्स वन बाय वन, ऐसे करते करते व्हाट हैज लेड टू द व्हाट इज गोइंग ऑन, ऐसे आपको ऐसे लिखना. तो BTAT SRT अपना VAT SD, तो सब में ही थोड़ा बहुत आपको प्रैक्टिस की जरूरत है. आई वोंट से कि एक रॉ, मैं रॉ नहीं गया था, मैं प्रैक्टिस करके गया था, बट बहुत हार्ड प्रैक्टिस नहीं की थी. आप वीक में एक बार एक साइड टेस्ट लिख सकते हो, बस इतनी प्रैक्टिस बहुत है. इफ यू आर नॉट स्लो विथ योर राइटिंग, अगर आपकी राइटिंग स्लो नहीं है, तो अगर आप एवरेजली एक स्पीड में लिख रहे हो तो आप हफ्ते में एक बार प्रैक्टिस करो. अगर आप प्रैक्टिस, आपको इतना भरोसा है कि आप प्रैक्टिस भी नहीं करोगे तो आप ओवरली ठीक है वैट वगैरह करते रहो वगैरह, एंड इट विल हेल्प. एंड दूसरी चीज ये है कि ऑलवेज बी अवेयर ऑफ जो आपका कैरेक्टर वगैरह है, ये जो वेरियस, आप डॉक्टर है, कोई किसान है, कोई लॉयर है, कोई इंजीनियर है, तो इनकी प्रोफाइल्स आप पढ़ते रहो कि व्हाट डू एन इंजीनियरिंग एंड इंजीनियर डज, कि वो अच्छा लाइक एक सिविल इंजीनियर का काम ये होता है, एक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर का काम ये होता है, ये आपको पता होना चाहिए. हाउ डज अ लॉयर फाइल अ केस इन अ कोर्ट, और हाउ ही फाइट्स इट इन द कोर्ट रूम, ये आपको पता होना चाहिए. इवन इफ यू आर नॉट ए LLB स्टूडेंट, आपको ये आइडिया रहना चाहिए कि आपको आइडियाज कैसे लगाने. आपको अगर खेती करनी है तो आपको पता होना चाहिए हाउ शुड यू, मतलब सॉइल को कैसे आपको कब ये करना है, कौन से महीने में कौन सी फसल आप करते हो, ये भी आपको पता होना चाहिए. ऐसा नहीं है कि आप एकदम जो बिल्कुल गर्मी है और फिर आप गेहूं लगा रहे हो, ऐसा नहीं होता है. ऐसा ये इसीलिए वो चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है. तो अलग अलग प्रोफेशंस हैं, अलग अलग एरियाज हैं, उनके अलग अलग टाइमलाइन बना के चलो कि यार डॉक्टर CPR ऐसे देता है इस टाइम पे, ये जो गोल्डन आवर होता है इसमें ऐसे बचाते हैं एक मरीज को. तो ये सब चीजें आप ध्यान रखोगे, दिस एड्स मैम, ये जो डिटेल्स हैं आपकी स्टोरी को बहुत अच्छा बनाती है, बहुत और उसको प्रैक्टिकल टच देती है. कि शायद मेरी एक्सपीरियंस ऑब्जर्वेशन से कैंडिडेट ने वो देखा और ही इज अप्लाइंग हिज माइंड, एंड साइकोलॉजिकल टेस्टिंग इज डेफिनेटली अप्लाइंग हिज माइंड. आप किसी का बोरोड स्टोरी माइंड नहीं लगा सकते, यू हैव टू अप्लाई योर ओन माइंड एंड दैट विल ओनली वर्क फॉर यू. और सबका अलग होता है, डू नॉट कॉपी स्टोरीज ऑफ एनीवन. आपका जो पहला इंस्टिंक्ट आ रहा है या फिर जो आपका बेस्ट इंस्टिंक्ट है आप वो लिखो, एंड थिंग्स विल बी गुड. वैट हो, टैट हो, SRT भी, जो भी है उसको इजीली हैंडल करो. सबसे पहले तो एब्जॉर्ब करो उसके नोशन को, पिक्चर को, वर्ड को, नेगेटिव वर्ड को एब्जॉर्ब करो उसको, फिर अपना रिस्पॉन्स दो. और जब आप प्रैक्टिस करोगे तो यू विल ट्रेन योर सेल्फ फॉर द टेस्ट. तो मैम इट इज हेल्पफुल टू ट्रेन योर सेल्फ अ लिटिल बिट फॉर साइकोलॉजिकल टेस्ट. टॉकिंग अबाउट इंटरव्यू, जनरली आई हर्ड एक असेसर इंटरव्यू देता है, मे बी समटाइम दो असेसर्स, बट योर इंटरव्यू वाज टेकन बाय 5 असेसर्स, सो व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड इन द इंटरव्यू? माय इंटरव्यू मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था वैसा था बिल्कुल. आई वॉज प्रिपेयर्ड कि ओके दे वुड बी वन आयो और एटलीस्ट टू आयो, अ ट्रेनी आयो है ना इंटरव्यूइंग ऑफिसर.
and I was preparing myself up for at the gate, and I would say I was called very abruptly because the chest number जो चल रहे थे वो 1 2 3 4 5 से ही चल रहे थे serial wise, but I was 31 and I was called मतलब out of a blue, and so I got prepared. We had just completed our psych test and we had just retired to our beds कि हमारा interview आज नहीं है तो let's okay chill. एंड देन एक वो बंदा आता है जो एनसीओ होता है, वो बोलता है कि आपका इंटरव्यू है 31. तो फिर मैं आई गॉट रेस्ड अप और मैं गया, तो मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं. एज आई एंटर्ड द रूम आई सॉ दैट देयर वर टू पीपल सिटिंग ऑन माय लेफ्ट साइड, सीनियर मेंबर ऑन इन माय फ्रंट एंड टू मेंबर्स ऑन माय राइट साइड. तो आई वाज अ बिट मतलब मेरे मुंह से ग्रीटिंग भी नहीं निकला, मैं ग्रीटिंग कैसे करता, आई वाज प्रिपेयर्ड फॉर गुड मॉर्निंग सर वगैरह कुछ. तो फिर उस टाइम आई वाज मैं थोड़ा हैंग हो गया, मैंने बोला गुड मॉर्निंग टू ऑल, फिर मेरे को ऐसे बोलना पड़ा, मैं गुस्सा, और फिर उन्होंने मुझे एक्नॉलेज किया मेरा ग्रीटिंग और मेरे को बोला बैठ जाओ, मैं बैठ गया. एंड फॉर 1 मिनट आई वाज लाइक कि ये इंटरव्यू है या कॉन्फ्रेंस है, मुझे थोड़ा इसी में डाउट हो गया कि व्हाट इज हैपनिंग. बस वो फिर उन्होंने मुझे थोड़ा कंफर्टेबल किया कि ओके कि दिस टू ऑफिसर्स आर फ्रॉम अकेडमीज, दे आर हेयर टू सी हाउ द प्रोसेस टेक प्लेस. And I am your interviewing officer. And on his left side, there were two officers, and they were the president of 31 and 32 SSB board of Jalandhar. So interview started, and it was a very simple interview, ma'am. For 40 minutes starting, same rapid fire questions, same probing questions, and same go education, family, friends, everything was good. I was able to answer it well. And I was still, मेरे एक मन में था कि यार अभी तक तो सब सही चल रहा है. एंड दैट इज वेन थिंग हैपेंड वेन जो इंटरव्यू ऑफिसर मेरा था उन्होंने बोला कि अब प्रेसिडेंट विल आस्क यू सम क्वेश्चंस, द सीनियर प्रेसिडेंट सीनियर आयो. एंड फिर ही स्टार्टेड क्वेश्चनिंग मी अगेन फ्रॉम द स्क्रैच फ्रॉम माई एजुकेशन, वो फर्स्ट रैपिड फायर से. फिर उनके पास एक A4 पेज था और उसमें एक पेंसिल से वो कुछ लिख रहे थे, एंड ही आस्क्ड मी ओके यू स्टडीड दिस, व्हाई फिजिक्स, व्हाई दिस सब्जेक्ट, यू हैव डन योर बीटेक इन इलेक्ट्रॉनिक्स, व्हाट आर यू डूइंग हियर, दिस इज अ नॉन टेक एंट्री, एंड व्हाई हैवंट यू टेकन अप अ जॉब. सो मैं उनको मेरे उससे आंसर करता रहा. तो एक पॉइंट आया मैम कि ही वाज सो फेड अप दैट ही आस्क्ड मी इन हिंदी कि तूने कुछ नहीं किया है, एंड तूने बिल्कुल अपनी पढ़ाई वेस्ट किया है, तूने इंजीनियरिंग वेस्ट किया अपनी, तूने कुछ नहीं किया है. तो मेरे को भी थोड़ा ऐसा लगा, कॉन्शियस हो गया, तो मैंने भी हिंदी में रिप्लाई करना चालू कर दिया. आई वाज लाइक नहीं सर ऐसा नहीं है. तो मैं उनको बहुत एक आई डोंट वांट टू से बट एक फादर सन लाइक कॉन्वर्सेशन चल रहा था वहां पर, इट इज सो इनफॉर्मल इन हिंदी एंड ही इज सेइंग मी कि तू नालायक है, बट मैं उसको कन्विंस कर रहा हूँ कि नहीं सर आई हैव डन दिस और मैंने ये करना है, मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ और मैंने क्यों किया है. Still he kept on grilling me, नहीं तू जॉब करता तो बेटर रहता, नहीं तू ये गलत जगह आ गया, फिर अभी तेरा अब भी नहीं होगा, फिर तू क्या करेगा, एंड हाउ कैन यू गो बैक टू योर मतलब इंजीनियरिंग फील्ड में कैसे जाएगा. तो मैंने उनको वो भी समझाया कि सर ऐसा नहीं है, आई हैव अ बीटेक डिग्री एंड आई एम क्वाइट अक्वेंटेड ये क्या चल रहा है, और मैं मेरे दोस्त लोग भी हैं उसी फील्ड में, आई कैन ईजिली टेक अप अ जॉब. बट स्टिल ही वॉज रियली नॉट कन्विंस्ड कि नहीं. फिर ही आस्क मी ऑन स्ट्रेंथ वीकनेस क्या है तेरी, फिर मैंने उस पर कुछ बोला कि सर आई एम वेरी पेशेंट, अब मैं हो गया हूँ, ये वीकनेसेस मैंने बताई. तो फिर वो मेरे को बोलते हैं कि नहीं तू मतलब पहले अटेम्प्ट से सिक्स अटेम्प्ट तक यही पेशेंट ही है, कॉन्फिडेंट ही, ऐसा नहीं होता. तो एक टाइम पे मेरा तो दिमाग उड़ गया था, मैंने बोला इसको मैं कैसे समझाऊँ और सब देख रहे हैं और वो फिर मेरे को ट्रिक किया जा रहा है. फिर मैंने कुछ उनको आंसर्स दिए जो कि बिल्कुल उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं थे, बट जनरली मेरी लाइफ के ऊपर थे. सर आई हैव फेल्ड मेनी टाइम्स बट आई हैव लर्न्ड, मैं अगर 5 बार कॉन्फ्रेंस आउट हुआ हूँ तो मैंने शायद सर 50 नई चीजें सीखी है उसमें. तो मैंने उनको वो बताई, फिर मैंने उनको एक पॉजिटिव वे में समझाया कि सर इवन इफ आई फेल और अभी मैं कुछ नया भी स्टार्ट करता हूँ तो देन डेफिनेटली जो मेरी लर्निंग है उनसे मैं कुछ अच्छा करूंगा मेरे फ्यूचर में, दैट इज ऑल आई नो. एंड मैंने उनको ये भी बताया कि मेरे पेरेंट्स फ्रेंड्स एंड जो मेरे जो ग्रुप है they trust in me and my abilities and I also think that I can be a good officer. Until then I'll keep coming. Simple सी बात, मैंने उनको basic एकदम हॉट सेंस में समझा दी. तो फिर वो थोड़े शांत हुए एंड देन ही
ओके, फिर उन्होंने बोला ओके, फिर उन्होंने पास कर दिया कि अब ये आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। तो अदर जो इंटरव्यूइंग ऑफिसर थे उन्होंने मेरे से बेसिक क्वेश्चंस पूछे फुटबॉल वगैरह के नॉर्मली, एंड दैट इज हाउ एक बहुत ही हीटेड इंटरव्यू मेरा एंड हुआ। अराउंड 1 आवर 15 मिनट्स के अराउंड ये इंटरव्यू चला, एंड व्हेन आई गॉट आउट एंड मेरा तो दिमाग ही नहीं चल रहा था, मुझे लगा कि आई फक्ड अप, मुझे ऐसे ही लगा था कि यार कुछ हो गया है, कुछ तो इधर उधर हो गया है। देन आई वेंट टू बेड, और ऐसा होता है जनरली कि आप इंटरव्यू से बाहर आके बताते हो कि यार ये क्वेश्चंस पूछे, ये पूछ रहा है, ये हो रहा है, तो बी रेडी फॉर इट। मैं आया और मैं तो सीधे सो गया क्योंकि मेरा दिमाग ही काम नहीं कर रहा था, एंड आई जस्ट स्लेप्ट, एंड मैं सीधे शाम में उठा। तो मुझसे लोग पूछ रहे तेरा इंटरव्यू हो गया, उन्होंने बोला हाँ हो तो गया, बट मेरे को रिमेम्बर, मेरे को चीजें याद नहीं आ रही कि मेरे से क्या क्वेश्चन पूछे थे एकदम ऑन द स्पॉट। So, Mrinal, the interviews kind like they literally drilled you in the interview. And precisely, I feel the qualities aapne over the period of invitability, they literally tested you in the interview. Moving forward to GTO, GTO ke यस andar, मैम, how was your overall experience with GTO? माय ओवरऑल एक्सपीरियंस वाज नाइस, एंड आई वुड से हमारा ग्रुप बहुत अच्छा था, थोड़े कोऑपरेटिव लोग थे, थोड़े बहुत नहीं भी थे, बट मेजॉरिटी ऑफ देम कोऑपरेटिव थे, तो हमारा ग्रुप बहुत प्रोग्रेसिव ही था। जीडी वाज अ लिटिल मैम ऑफ, बिकॉज एक हाईली रिपीटर्स का ग्रुप था, तो एवरीवन वाज ट्राइंग टू कन्वे थॉट्स, होता है ऐसा। तो जीडी में थोड़ा ऐसे ही चला, 2 पर्सन एट द सेम टाइम वगैरह, कोई क्लियर वो नहीं आया। जीपी वाज गुड, एंड आई वाज एबल टू नैरेट द लास्ट फाइनल सॉल्यूशन ऑफ द जीपी इन माय जीटीओ, एंड टॉकिंग अबाउट द ग्रुप टास्क एंड द ग्राउंड टास्क, बहुत मजा आया मैम बल्ली फट्टा लगाने में। हर बार जो मुझे हर जीटीओ का एक्सपीरियंस था, इस बार और भी अच्छा लगा, कुछ पहले से मैं फ्रेंड्स को जानता था वो भी थे साथ में, तो और मजा आया। आकाश था मेरे साथ, तो सेम ग्रुप था हमारा, बहुत अच्छा लगा। जीओआर में ग्रुप ऑब्स्टेकल में भी, रेस में बहुत बहुत मजा आया जब हम कम्पीट करते हैं दूसरे ग्रुप्स के साथ, जो नारे वगैरह लगाने होते हैं उसमें भी काफी गला फाड़ा। तो ओवरऑल मैम बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, और हमारे ग्रुप में मैम लेक्चरेट आई थिंक सबका ही बहुत अच्छा था, हम जितने भी थे हमारे ग्रुप में, एवरीवन वाज हैविंग अ ब्रिलियंट लेक्चरेट, एवरीवन वाज नॉलेजेबल, एवरीवन वाज एबल टू एक्सप्रेस हिमसेल्फ नाइसली, और सबका बहुत अच्छा लेक्चरेट था। तो मुझे तो लगा था कि इट इज जीटीओ हमारा बहुत अच्छा था ग्रुप का ऑन एन एवरेज, मेरा भी आई थिंक जीटीओ अच्छा गया था ओवरऑल। कमिंग टू द कॉन्फ्रेंस, तो कॉन्फ्रेंस कैसा गया? हम कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस डे पे हमारा पीछे से स्टार्ट हुआ था, जो पीछे चेस्ट नंबर थे हमारे 40, वहां से कॉन्फ्रेंस स्टार्ट हुआ, एंड माइन वॉज 31 चेस्ट नंबर। सो मेरा वेटिंग टाइम भी मैम बिल्कुल कुछ नहीं था, आई वॉज जैसे ही मेरे पीछे वाला गया वो बाहर निकला, द नेक्स्ट सेकेंड आई वॉज कॉल्ड, एंड बींग अ रिपीटर आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि मेरे को थोड़ा वेटिंग टाइम लगेगा, कि जैसा मेरा इंटरव्यू गया है तो बहुत एक हाई वोल्टेज, मुझे लग रहा था कि बहुत एक ज्यादा कुछ हीटेड आर्ग्यूमेंट हो गया है, तो उस हिसाब से इफ दे आस्क मी सम क्वेश्चन या फिर SRT या फिर कुछ और, तो आई वॉज रेडी कि ओके, पर वेटिंग टाइम भी नहीं था मेरा, तो मेरे को थोड़ा डाउट हुआ, बिकॉज हर अटेम्प्ट में ऐसे ही होता है, यू जस्ट गो इन एंड कम आउट एंड यू जस्ट गेट कॉन्फ्रेंस आउट। तो मैं इस बार भी गया, एंड मैं वहां बैठा ग्रीट किया, फिर उन्होंने मुझसे पहला क्वेश्चन ये पूछा कि दिस इज योर 6th अटेम्प्ट, तो व्हाट डू यू थिंक। मैंने बोला सर दिस इज माई 6th अटेम्प्ट और मैंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, एंड आई गेट रिकमेंडेड, मैंने उनको ये बोल दिया। फिर जो ऑफिसर थे सीनियर ऑफिसर, उन्होंने बोला कि हाउ डू यू रेट योर सेल्फ, दैट इज सेम क्वेश्चन वही कि आपने अपने आपको रेट करो, तो मैंने बोला सर 9 इन ऑल 3 टेक्निक्स। तो फिर उन्होंने ये पूछा कि आर यू श्योर यू आर नंबरिंग योरसेल्फ 9 इन ऑल 3, मैंने बोला यस सर, बिकॉज देन ही सेड व्हाई नॉट 8, आई थिंक इट शुड बी 8, द ऑफिसर सेड, मैंने बोला नहीं सर 9, आई थिंक आई परफॉर्मड एक्सीलेंटली एंड मैं 9 ही दूंगा अपने आपको। उसने बोला ओके ओके नो प्रॉब्लम। फिर उन्होंने मुझसे ये पूछा कि हाउ वाज द स्टे, कुछ वही स्टे खाना वगैरह, तो मैंने बोला सब बढ़िया ओके, मैं कहूँगा थैंक यू यू कैन गो। तो ऑल्दो आई वाज एक्सपेक्टिंग कि मेरे से कुछ SRT या फिर कुछ तो पूछे, आई वाज लाइक मैं बहुत रिक्वेस्ट कर रहा था अंदर से कि प्लीज कुछ पूछो, ताकि आई कैन हैव अ साइन कि आई हैव अ चांस ऑफ गेटिंग रिकमेंडेड, बट या दे आस्क्ड मी नथिंग एंड आई स्टेट, मैं बाहर आया
मैं बाहर आके बैठ गया, एंड व्हेन आई सॉ पीपल कि जिनका कॉन्फिडेंस लंबा चल रहा है, एंड देवर आस्क क्वेश्चंस, देवर एसआरटीज कमिंग ऑन देम, मैं थोड़ा डिसहार्टेंड हो गया उस टाइम कि यार चलो यार कुछ तो पूछ लेते, ऐसा एक होता है क्लास में यार, इतना भी बुरा नहीं था, कुछ पूछ ही लेते मेरे से। देन मैं आया बस शेड में, मैं देख रहा था कि फिर थॉट्स चल रहे थे दिमाग में कि घर कैसे जाना है अब, क्योंकि मुझे श्योर नहीं था कि हम मैं सेलेक्ट हो रहा हूँ वगैरह, तो यही सोच रहा था कि मैं घर कैसे जाना है वगैरह। आई वॉज लुकिंग ऑन फोन वगैरह मिले, फिर हम एक दूसरे से बात कर रहे थे, एंड देन पूरा वो खत्म हुआ, मैम आई लिस्ट लेके फाइल लेकर, एंड शी आस्क की टेस्ट नंबर्स, 5 टेस्ट नंबर रिकमेंड हुए हैं, तो आप कैसे सुनना चाहोगे, रैंडमली या फिर सीरियल वाइज? तो सबने बोला रैंडम, एंड लकीली रैंडमली द फर्स्ट नंबर दैट वाज कॉल्ड वाज माइन, टेस्ट नंबर 31। तो आई स्टूड अप एंड आई वाज वेरी सरप्राइज्ड आई वुड से, बिकॉज इन दिस अटेम्प्ट आई थिंक आई वाज लीस्ट एक्सपेक्टिंग कि यार मेरा होगा, एक अंदर से जो फीलिंग आती है, बट यस लकीली आई गॉट इन, एंड फिर उन्होंने बुलाया, टेस्ट नंबर दिया, और बस ये छोटा सा एक्सपीरियंस था मेरा। आपकी पूरी जर्नी थैंक जब यू। मैं सुन रही थी, आई लिटरली रीलिव माय होल एसएसबी जर्नी। एंड जब हम काफी बार एसएसबी जाते हैं तो बहुत सारे इंसिडेंट हमारे साथ होते हैं, एंड देयर आर सो मेनी फनी एंड पेरिशेबल मोमेंट्स ऑफ आवर एसएसबी जर्नी। सो कोई ऐसा इंसिडेंट जो अभी भी यू चेरिश है? मैम वन एक मोमेंट है जिसको चेरिश तो नहीं कहूंगा मैं, बट इट वॉज फनी फॉर मी आई वुड से। इट वॉज माई आई एम ए 152 अटेम्प्ट एट 21 SSB भोपाल, एंड इमिजिएटली आफ्टर दिस साइक टेस्ट आई वॉज कॉल्ड फॉर द इंटरव्यू बाई द प्रेसिडेंट, एंड आई वॉज नॉट वेरी प्रिपेयर्ड, बट ओके आई वॉज कॉन्फिडेंट कि चलो चलते हैं, बट आई गॉट इन, एंड दैट इंटरव्यू स्टार्टेड ऑन अ लेवल ऑफ 100, लाइक 100 वोल्ट्स, इतना उन्होंने मुझे स्ट्रिक्टली एंटरटेन किया कि ओके सिट डाउन, सीदे मैं बैठ गया, मैंने स्टार्टेड आस्किंग ओके यू हैव डन योर ग्रेजुएशन फ्रॉम दिस सब्जेक्ट्स, यू हैड बैकलॉग्स इन फर्स्ट सेमेस्टर, यू अगेन हैड बैकलॉग्स इन थर्ड सेमेस्टर, यू वर शाउटिंग एट मी फ्रॉम फर्स्ट मिनट, एंड आई वाज लाइक मुझे मतलब एक रैपो बिल्डिंग का उन्होंने मोमेंट ही नहीं दिया कि आई कैन गेट एक्वेंटेड और मैं थोड़ा इजी हो जाऊं, नहीं, स्टार्टेड फायरिंग क्वेश्चंस ऑन मी, एंड इनिशियली मैं होल्ड कर रहा था कि ठीक है मैं दे रहा हूँ जवाब दे रहा हूँ, और मैं जैसे ही कंप्लीट मतलब स्टार्ट करूँ आंसर करना, एंड स्टार्टेड आस्किंग मी अ डिफरेंट क्वेश्चन, फिर कोई दूसरा क्वेश्चन कि बोले नो व्हाई यू डिड दिस व्हाई यू डिड दैट, एंड आई लाइक फिर मैं अपने आप एजुकेशन का आंसर करने लगूँ तो ही पुट अप सम जीएस क्वेश्चंस कि ये बताओ इंडिया अफगानिस्तान का डिस्टेंस कितना है ये वो, तो एक टाइम के लिए मैं हैंग हो गया वहां पर, आई वाज लाइक मैं उनको आंखों में देख रहा हूँ, आई वाज लाइक मेरा मुंह खुला था और मैं उनको कॉन्स्टेंटली स्टेयर कर रहा हूँ, सो ही आस्क्ड मी लाइक वेविंग अ हैंड नाल व्हाट इज दिस, तब भी मैं रिप्लाई नहीं कर रहा, उन्होंने बोला कि पानी पियो, तो फिर मैंने पानी पिया, और फिर मैं वापस थोड़ा कॉन्शियसनेस आई, फिर उन्होंने फिर से स्टार्ट किया क्वेश्चन, एंड आई वॉज नॉट एबल टू कीप अ होल्ड ऑफ माई सेल्फ आई वुड से, एंड आई गॉट ऑन माई नर्व्स, सो इट वॉज हार्डली 9 to 10 मिनट्स ही सेड ओके मृणाल थैंक यू आर डन विथ योर इंटरव्यू, एंड आई वॉज आउट ऑफ द रूम एंड आई डोंट नो वॉट हैपेंड, मेरे से पूछा भी लोगों ने कि तेरा इंटरव्यू हो गया या अब जाएगा, मैंने बोला हो गया मेरा नेक्स्ट, मैं बस आया एंड मुझे समझ ही नहीं आया शाम तक, बट हाँ फिर बाद में दुख होता है कि यार वेस्ट, अब ऐसा इंटरव्यू जाए तो डेफिनेटली आप नहीं हो रहे सेलेक्ट, तो टेस्टिंग से ही थोड़ा ऐसा मन ऐसे हो जाता है, बट हाँ आई ट्राइड माई बेस्ट बट कुडंट मेक इट। विनाल कमिंग टू एन एंड, देयर आर एस्पिरेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग, एंड कई बार हम बैक टू बैक फेलियर्स फेस करते हैं ना, तो वी गेट डिसहार्टेड, एंड समटाइम्स सच इंटरव्यूज गिव यू अ पंप बाय लर्निंग फ्रॉम समबडी एल्स जर्नी। सो एनी मैसेज यू वांट टू गिव टू समबडी हु इज वाचिंग द इंटरव्यू? I would say some points, some things that I've personally felt, like it is hard. It is hard. ऐसा नहीं है कि सब इजी है. कुछ लोग फर्स्ट अटेम्प्ट में हो जाते हैं, कुछ सिक्स्थ में होते हैं, कुछ 19th में होते हैं, कुछ 20th में होते हैं. तो इट इज हार्ड डेफिनेटली. जो भी एक एस्पिरेंट मैं जिसको देख रहा हूँ जो प्रिपेयर कर रहा है अभी, उसके लिए भी ये मैसेज है. इट इज हार्ड बट इफ यू वॉन्ट टू गेट इन यू हैव टू गेट इन, ये आपका माइंड सेट होना चाहिए, दैट नो वन कैन स्टॉप मी, फिर चाहे वो मेरी इंग्लिश हो, चाहे वो मेरी मैथ्स वीक हो,
चाहे वो मेरा पावर ऑफ एक्सप्रेशन पुअर हो या फिर मतलब लॉजिकल रीजनिंग मेरी कमजोर हो, तो ये सब चीजें, ये सब ये स्किल्स हैं मैम जो आप डेवलप कर सकते ओवर टाइम, ओवर 2 3 मंथ 5 मंथ, यू कैन इजीली मेक इट। तो सबसे इम्पोर्टेंट मैम यही है कि मेंटेलिटी, आपको मेंटेलिटी मॉन्स्टर बनना ही पड़ेगा इफ यू वांट टू गेट इन। और बहुत फेलियर्स आएंगी, हो सकता है 6 से ज्यादा भी आपको अटेम्प्ट लग जाए, 10 भी लग जाए, 12 भी लग जाए, एंड हो सकता है पीयर प्रेशर भी हो, सोसाइटल प्रेशर भी हो, पेरेंट्स प्रेशर भी हो, कुछ भी हो, एवरी सॉर्ट ऑफ स्ट्रेस दैट कम्स इन कॉन्टेक्स्ट व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एन एग्जाम दैट काउंट्स। आप कुछ भी हो बट नेवर लूज अ होप, एक होप मोस्टली मैम जो होप होती है ना वो डार्कर टाइम्स में ही आती है, बहुत अच्छे टाइम्स में आपको होप नहीं मिलेगी, जब एकदम रफेस्ट पैच हो आपकी लाइफ का तभी बहुत अच्छी चीजें बनती है, और एग्जैक्टली तभी रिकमेंडेशंस भी होते हैं जो लेटर अटेम्प्ट्स में होते हैं, मेरा भी है। तो मैं बस यही कहूंगा कि नेवर लूज होप ऑलवेज, और अपने आप को हमेशा एक पॉजिटिव सेल्फ इमेज के साथ देखो, यू आर द वन हु इज प्रिपेयरिंग, यू हैव दैट करेज, आपने स्टेप लिया है, यू आर विलिंग टू गो टू द आर्म फोर्सेस, विच इज इन इट सेल्फ इज अ प्राइड एंड विच इज यू नो अ मोमेंट ऑफ प्राइड, अगर आप इमेजिन भी करते हो अपने आप को यूनिफॉर्म, तो यू आर, तुम बहुत लोगों से ऊपर हो डेफिनेटली, अभी भी तुम हमेशा एक सेल्फ इमेज रखो अपनी, बहुत लोगों से ऊपर हो इसका मतलब ये है यू कैन हेल्प अदर्स, ऐसा नहीं है यू आर दी ओनली अनलकीएस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड, आपका सिलेक्शन नहीं होना था, नहीं, तुम अभी भी काफी लोगों से ऊपर हो और अभी भी तुम्हें और काफी ऊपर जाना है, तो हमेशा ये मेंटेलिटी आपको रखनी पड़ेगी, और फेलियर्स आएंगे, फेलियर्स आर दी वही फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग वाला कॉन्सेप्ट लेके दिमाग में चलो और चीजें हिट करते रहो। और SSB के लिए पर्सनल कुछ पॉइंट्स मैं कहना चाहता हूँ मैम, फर्स्टली कि क्लैरिटी के साथ जाओ, बहुत ज्यादा माइंडफुल क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपके वाइज और वाई नॉट्स, आपने कुछ चीजें क्यों की है क्यों नहीं किया, यू शुड हैव अ गुड की रीजन यार कि मैंने ये इसलिए नहीं किया क्योंकि मुझे पसंद, ऐसे नहीं पसंद नहीं था क्योंकि मैं इसमें वीक था, मेरे को पता था कि ये नहीं है, मैथ्स मेरे कप ऑफ टी नहीं है तो मैं ऐसे नहीं कर पाया, तो यू शुड बी क्लियर आपने कुछ चीजें क्यों किया और कैसे नहीं किया। सो इंटरव्यू में स्पेशली यही चीजें काम आती है मैम। और दूसरी चीज मैम, आपने जो बताया कॉन्फिडेंस, सब बोलते हैं कॉन्फिडेंट रहो कोई देता नहीं, तो वो कुछ कुछ चीजें जो आप ओवर द टाइम करते हो ना, फिर आप इतने कॉन्फिडेंट हो जाते हो कि नहीं यार मैं कर लूंगा, मैं कर लूंगा, या तो आप फेलियर्स के साथ होते हो या फिर आप दूसरों की फेलियर्स और एक्सपीरियंसेस, जैसे कोई मुझे सुन रहा है तो शायद वो मेरी इन चीजों से सीखेगा कि यार ऐसे करना है, ऐसे पढ़ाई करनी है या फिर ये चीजें नहीं करनी है, साइक में ऐसे करना है, तो आप दूसरों से सीखो तो आप वेल एंड गुड है, बाकी हमारे जैसे भी हैं जो खुद ही फेल होके सीखे हैं, तो इट इज योर चॉइस। एंड लास्टली मैम आई वुड से जब आप रिकमेंड होते हो इट इज अ वेरी जॉयस मोमेंट, बहुत अच्छा होता है, बट ऑलवेज अपने जो साथी हैं जो निकल गए या फिर जो आपके साथ भी हैं, कंपैशनेट रहो लाइफ में भी, कंपैशनेट रहो उनके साथ, उनके साथ कनेक्टेड रहो, और जो OLQs है मैम उनको आप जियो डेली लाइफ में, विल मेक इट, देर इज मतलब ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है कि आप नहीं जाओगे, ये तो अगर आप इफ यू आर लिविंग दी OLQs, इफ यू आर बी एंड ऑलवेज बी रिस्पॉन्सिबल लाइक टुवर्ड्स योर आई गेस ग्रैंड फादर और अ स्मॉलर ब्रदर, ठीक है कोई आपका छोटा कजन है कुछ भी है, ऑलवेज बी रिस्पॉन्सिबल टुवर्ड्स पीपल अराउंड यू, द फैमिली, एक अच्छी फीलिंग लाओ, ये एक अकम्प्लिश फीलिंग आएगी, जरूरी नहीं है कि आप एक नौकरी करके और बहुत सारा पैसा देके घर वालों को आप सपोर्ट कर सकते हो, नहीं, यू कैन सपोर्ट देम इमोशनली मेंटली, आप काफी चीजें हैं जो ऐड कर सकते हो उनके लिए, और ये सब चीजें आपकी पर्सनैलिटी में इन द एंड रिफ्लेक्ट होंगी एंड यू विल बी अ बेटर पर्सन, इट इज नॉट अबाउट गेटिंग सिलेक्टेड, यही एंड में होता है, एंड इफ यू आर अ बेटर पर्सन यू विल गेट सिलेक्टेड मैम, ईदर वे थिंग्स आर सेम, तो ये चीजें हैं जो शायद ये सबके काम आ जाए। एग्जैक्टली जितना भी हमने डिस्कशन किया है, आई फाउंड यू वेरी पेशेंट एंड जिस तरह से आपने चीजों को ब्रेक डाउन करके एक्सप्लेन किया है, आई थिंक जितने भी एस्पिरेंट हैं वो आपसे कई बार रिलेट कर पाएंगे और उन चीजों से सीख पाएंगे। आई वुड जस्ट लाइक टू से यस मैम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर दिस सेशन एंड यू नो इट वॉज इमेंस अ प्लेजर फॉर मी टू हैव यू ऑन द प्लेटफॉर्म एंड आई फील सो ग्लैड दैट वी डिड दिस सेशन टुगेदर। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। मैम आई ऑल्सो वॉन्ट टू थैंक डिफेंस रॉजर एज वेल एज यू सो दैट आई केम हेयर, एंड मैं भी पहले यही सोचता था, एग्जैक्टली सेम फीलिंग है कि हाउ हम रिकमेंड कैसे होते हैं, फिर उसका आगे का प्रोसेस क्या होता है,
तो एक गाइडेंस रहती है, जैसे आपका चैनल है, आपके वीडियोस हैं, तो पीपल कैन यू नो गेट प्रिपेयर्ड बिफोर हैंड द एक्सपीरियंस कि यार ऐसा होता है, ऐसा करने, तो आई थिंक एक अच्छे क्वालिटी ऑफ बंदे आ सके और फोर्सेस में और ज्यादा प्रिपेयर्ड आ सके, तो इट विल हेल्प देम। तो आई ऑल्सो वॉन्ट टू थैंक यू कि आप ऐसे गेस्ट आपने मुझे ऐसे बुलाया, एंड मेरे एक्सपीरियंस अगर कोई कुछ ऐड हो या सीख सके, हम इट इज डेफिनेटली बस यही चाहिए, दिस इज बेनिफिशियल। Thanks for watching the video and let me know in the comment section below if you have any doubts. Follow for more such content. Jai Hind.